चल। ये देखें दोस्तों, ये एक सांप लाए हैं रेस्क्यू करके केरी गांव प्रेमनगर से। ये रेड स्नेक है, रेड स्नेक जिसे हम धामन कहते हैं। ठीक है, ये नॉन वेनमस होता है, इसमें कोई जहर नहीं होता, पर लोग थोड़ा साइज में बड़ा होता है तो लोग जहरला समझ के मार देते हैं। इसकी पहचान देखें, ये मुंह के नीचे इसके ये धारियां होती हैं, ये वाली जो धारियां हैं इसके मुंह के नीचे होती हैं। सबसे बड़ी पहचान यही है इसकी। तो आप भी थोड़ा ध्यान रखें, जीवों को मारे ना, बचाने का प्रयास करें। आप भी और हम भी मिलकर बचाएंगे और इनके लिए एक बेहतर भविष्य बनाएं।